नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज बात करेंगे हम होम्योपैथिक मेडिसिन कॉस्टिकम की। कॉस्टिकम एक ऐसी मेडिसिन है जो सीजनेबल यानी कि सिर से पैर तक छोटी छोटी कई बीमारियों में काम आती है। जैसे आपको खांसी जुकाम हो जाए, खांसी जो गला छील दे, बहुत तेज खांसी आएगा ना, गला फाड़ देने वाली खांसी, ऐसी खांसी में कॉस्टिकम बहुत अच्छे से काम करती है दोस्तों। गले में दर्द हो रहा है, सूजन जैसी आ जाती है, बलगम को निकाल भी नहीं पाते, दोबारा निकल जाते, ऐसी खांसी में कॉस्टिकम अच्छे से काम करती है। ठंडे पानी से राहत मिलती है दोस्तों। जो कॉस्टिकम अगली चीज़ में काम आती है यानी कि अगली डिजीज में काम आती है वो है सबसे ज़्यादा वाट्स यानी कि मस्से, फेस पे या गर्दन पे मस्से हो जाते हैं लटकने वाले, उनमें बहुत अच्छे से काम करती है कॉस्टिकम मेडिसिन। बहुत ज़्यादा यूज होती है क्लिनिकली। दोस्तों अगला जो सिम्टम्स है वो है कि घुटनों में दर्द आ जाए, जॉइंट्स उठते बैठते या मूवमेंट करते समय चर चर या चरचराहट यानी क्रैकिंग की आवाज़ आती है, जॉइंट्सों में पेन होता है। उस कंडीशन में कॉस्टिकम देने से बहुत जल्दी राहत मिल जाती है दोस्तों। इसकी जो परेशानियां हैं वो साफ मौसम में बढ़ती हैं और क्लाउडी वेदर में कम हो जाती है। ये अंतर है और डिजीज और मेडिसिन से, इस मेडिसिन को अलग करने के लिए, क्योंकि प्रत्येक डिजीज़ में अच्छे मौसम में आप अच्छा महसूस करोगे और ख़राब मौसम में आपको तकलीफ़ होगी, लेकिन इसके साथ बिल्कुल अपोजिट हो जाता है। ख़राब मौसम यानी कि क्लाउडी वेदर है, आपको राहत मिलेगी। बरसात स्टार्ट होती है तो इसके जॉइंटों में राहत मिलने लग जाती है। आपने कई बार ऐसा देखा होगा, मेरा पहला भी वीडियो है जिसमें शायद मैंने ये ज़रूर बताया होगा कि क्लाउडी मौसम यानी बरसात में ग्रीस लग गई, ऐसी कंडीशन में कॉस्टिकम बहुत अच्छे से काम करती है। स्किन पे बता ही दिया मैंने कि वर्ड्स पे बहुत अच्छे से काम करती है। बाकी खांसते छींकते समय यूरिन पास हो जाना, जी हाँ, खांसते छींकते समय यूरिन पास हो जाना, कॉस्टिकम यूज होती ही होती है। किसी तरीके का कोई ऑपरेशन हुआ हो यानी कि सिजेरियन डिलीवरी होती है और उसमें ये दिक्कतें आ जाती हैं, यूरिन पास होता रहता हो, तो आर्निका मेडिसिन के साथ साथ कॉस्टिका मेडिसिन भी बेहद अच्छे से रिजल्ट्स देती है। यही मोटे मोटे वो लक्षण हैं जो कॉस्टिकम को यूज करने के लिए हमें संकेत देते हैं। सुझाव परामर्श अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।